नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन स्पर्श क्लिनिक से और आज हमारे साथ कविता शर्मा आंटी हैं। आंटी को जो है करीब 1 महीने से एंकल में पेन आ रहा था। जी आंटी बताइए क्या परेशानी हो रही थी? पेट में दर्द और सूजन आ रही। ठीक है, कितने समय से हो रहा था ये? 1 महीने हो गए। इसके लिए यहाँ आने से पहले किसी को दिखाया था क्या आपने नहीं, डॉक्टर्स को? ठीक है। अब कैसा है, जैसे आपके 5 सीटिंग हैं हुई हैं, अब कैसा है दर्द आपका? दर्द एकदम ठीक है। बिल्कुल सही हो गया है? हाँ, ठीक है, संतुष्ट हैं आप इलाज से? हाँ। थैंक यू।